जय जय राम, जय जय राम, जय जय राम। श्री राम जय जय राम, जय जय राम, जय जय राम। सीताराम सीताराम, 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 सीताराम। जय जय राम, जय जय राम, जय जय राम। सीताराम सीताराम, सीताराम, जय जय राम। दीन दयाल बिरद संभारे, हरौ नाथ मम संकट भारी, हरौ नाथ मम संकट भारी। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होय सुखारे। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होय सुखारे। दीन दयाल बिरद संभारी, हरौ नाथ मम संकट भारी। बोलो सिया बलरामचंद्र की जय हो, पवन पुत्र हनुमान की जय। हर हर महादेव तुम्हारी सदा जय जयकारो। आके कंठ मार विराजमानो सरस्वती देव। धन घमंड नम गरचत घोरा, प्रियहीन डरपत मन मोरा। दामिन दमक रहा न घन माही, खल के प्रीति जता थिर नाही। आकाश में बादल घुमड़ कर और गर्जना कर रहे हैं। हे प्रिय कर रहे हैं प्रिय, सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों की डराती नहीं है, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती। बरस ही जलद भूमि निर्याए, जथा नमय बुध विदा पाए। बूंद आगत सहेगी कैसे, खल के बचन संत सहज जैसे। बादल पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतरकर बरस रहे हैं, जैसे विद्या पाकर विद्वान नरम हो जाते हैं। बूंदों की चोट पर्वत कैसे सहते हैं, कि जैसे दुष्टों के वचन संत सहते हैं। क्षुद्र नदी भई चली तराई, जस तोरे धन सकल तराई। भूमि पर तभा डावर पानी, जब जीव माया लपटानी। छोटी नदियां भरकर किनारों को तोड़ाती हुई चली, जैसे थोड़े घन से भी दुष्ट इतरा जाते हैं। मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गंदला हो गया है, जैसे शुद्ध जीव के माया लिपट गई हो। सिमटी सिमटी जल भरई तलावा, जिव सगुदुन सज्जन पहियावन। सरिता जल निधि महु जाई, होई अचल जिम जिम हरि पाई। जल एकत्र होकर तालाबों में भर रहा है, कि जैसे सद्गुण एक एक कर सज्जन के पास चले आते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर हो जाता है, कि जैसे जीव श्री हरि को पाकर अचल अगम मन से मुक्त हो जाता है। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी। हरित भूमि तन सकुल समुझी, बरहि नंते नहीं पंथ। जिम पाखंड बाधते, गुप्त होई सदग्रंथ। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई है, कि जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते। जैसे पाखंड मत के प्रचार से सदग्रंथ गुप्त लुप्त हो जाते हैं। दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़े जन बटु समुदाई। नभ पल्लव भय बिट पयने का, साधक मन जस मिले विवेकांग। चारों दिशाओं में मेढकों की ध्वनि ऐसी सुहावनी लगती है, कि मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हैं हो। अनेकों वृक्षों में नए पत्ते आ गए हैं, जिससे वे ऐसे हरे भरे एवं शोभित हो गए हैं, कि जैसे साधक का मन विवेक ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। अर्क जवास पात बिनु भयऊ, जासु सुराज कल उदम गयऊ। खोजत कतहु मिलहि नहीं दूरी, करई क्रोध जिम धर्महि दूरी। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी। मादर और जवास बिना पत्ते के हो गए, कि अनेक पत्ते
झड़ गए हैं। जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों का उदम जाता रहा है, उनकी एक भी नहीं चलती, धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती। जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, अर्थात क्रोध का आवेश आवेश होने पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता। सति संपन्न सोई मई कैसे, उपकारी के संपत्ति जैसी, निशितम गण खदोत विराजा, धनु जनु धम बिन कर मिला समाजम। अन्न से युक्त लाल हाती हुई खेती में हरी भरी पृथ्वी कैसे शोभित हो रही कि जैसे उपकारी पुरुष की संपत्ति रात के घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे हैं, मानो दम्भियों का समाज आज उठा हो। महावृद्धि चली फूटी कियारी, जीव सूत्र भय गिरई नारी, कृषि निरा वही चतुर किसाना, जीव बुध तजहि मोह मद मानन। भरी वर्षा में खेती को कियारियों फूट चली है, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती है। चतुर किसान खेतों को निरा रहे हैं, उनसे पास उनके घास आदि को निकाल कर फेंक रहे हैं कि जैसे विद्वान लोग मोह मंद और मन का त्याग कर देते हैं। देखती चक्रवाक खगनाही, कली है पहिजिम धर्म पराई, उसर बरस इंद्र तृण नहीं जामा, चिव हरिजन ही उपजा न कामम। चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं कि जैसे कलयुग में पाकर धर्म भाग जाते हैं, उस पर भी वर्षा होती है, पर वहां घास तक नहीं उगती। जैसे हरि भक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता। विविध जंतु संकुल मही भ्राजा, प्रजा बाल जीव अपाई सुराजा, जाता रहे पथिक थक नाना, जीव इंद्र गण उपजे ज्ञानम। पृथ्वी अनेक तरह के जीव से भरी हुई उसी तरह शोभायमान है, जैसे राज्य पाकर प्रजा की वृद्धि होती है। जहाँ तहाँ अनेक पथिक थक कर ठहरे हुए हैं कि जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रिया स्थिर होकर विषयों को और जाना छोड़ देती है। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, वैसे एवं समेत सुत नारी, कबहु प्रबल बर मरुत जह तामेघ विला मिलाई, जीव कपूत के उपजे कुल सधर्म नसाई। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, वैसे एवं समेत सुत नारी। कभी कभी वायु बड़े जोर से चलने लगती है कि जिससे बादल जहां तहां गायब हो जाते हैं कि जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के उत्तम धर्म श्रेष्ठ अतर नष्ट हो जाते हैं। कबहु दिवस महानिबड़ितम, कबहु क प्रकट पतंग, बिन सही उपजहि ज्ञान जीव, पाए कुसंग कुसंग। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी। कभी बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं। जैसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी। बोलो सिया बलरामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। हर हर महादेव तुम्हारी सदा जय जयकारो। महादेव भोलेनाथ। नीलकंठम सरस्वती में सीताराम चरितमानस प्रसन्न हो नीलकंठम जय सीता हर हर महादेव प्रभु भोलेनाथ सरस्वती आगे कंठम राजमानव शंकर जय जय करो नीलकंठम जय तुम्हारे हे सीताराम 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 जय श्री राम जय श्री राम जय जय राम जय राम। सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी। बरसा बिगद शरद ऋतु आई, लक्ष्मण देखो परम सुहाई। फूले का सकल नहीं मई छाई, जनु बरसा तत प्रकट बुढ़ाई। हे लक्ष्मण देखो वर्षा बीत गई और परम सुंदर ऋतु शरद ऋतु आ गई है। फूले हुए काम से सारी पृथ्वी छा गई है कि मानो वर्षा ऋतु काश रूपी सफेद बालों के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। अदित अगस्त्य पंथ जल सोसा, जिमलो बैसो सही संतोषा। सरिता सर निर्मल जल सोहा, संत हृदय जस गत मद मोहम।
अगस्त के अगस्त तोरने उदय होकर मार्ग के जल जल को सोख लिया, जैसे संतोष लोभ को सोख लेता है। नदियों और तालाबों का निर्मल जल ऐसे शोभा पा रहा है कि जैसे मद और मोह से रहित संतों का हृदय। रस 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 सुख सरित सर पानी, ममता त्याग कर जीव ज्ञानी। जानी शरद ऋतु खंजन आए, पाई समय जिम सुखत सुहाए। नदी और तालाबों का जल धीरे धीरे सूख रहा है कि जैसे ज्ञानी विवेक की पुरुष ममता का त्याग करते हैं, और शरद ऋतु जानकर खंजन पक्षी आ गए हैं, जैसे समय पाकर सुंदर सुकृति आ जाते हैं, पुण्य प्रकट हो जाते हैं। पंक नरेणु सो हयसी धरणी, नीति नुपन नप कह जैसी करनी। जल संकोच विकल भय मीना, अमुद कुटुम्बी जिम धनहीना। जैसे ना कीचड़ ना धूल, इसमें धरती निर्मल होकर ऐसे शोभा दे रहे हैं कि जैसे नीति गुण राजा की करनी जल के कम हो जाने से मछलियां व्याकुल हो रही है कि जैसे मूर्ख विवेक शून्य कुटुंबी गृहस्थ धन के बिना व्याकुल होता है। बिनु घन निर्मल सोह आकाश, हरिजन इव परिहरि सब आशा। कहूँ वृष्टि सारथी थोरी, कहूँ एक पव भागते जिम मोरी। बिना बादलों का निर्मल आकाश ऐसा शोभित हो रहा है कि जैसे भागवत भगत सब आशाओं को छोड़कर शोभित होते हैं कि कहीं कहीं बिरले ही स्थानों में शरद ऋतु की थोड़ी थोड़ी वर्षा हो रही है कि जैसे कोई बिरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुतनारी। चले हर से तजी नगल नप, तापस बनिक भिखारी। जीव हरे भगति पाई श्रम तजई आश्रमी चारी। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुतनारी। शरद ऋतु पाकर राजा, तपस्वी, व्यापारी और भिखारी क्रमशः विजय, तप, व्यापार और रक्षा के लिए हर्षित होकर नगर छोड़कर चले। जैसे श्री हरि की भक्ति पाकर चारों आश्रम वाले नाना प्रकार की साधनी रूपी श्रमों का त्याग देते हैं। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, सुखी मीन जेहनी रय गाधा। जिम हरि शरण न एक उबाधा, फूले कमल सो सर कैसा। गुरु ब्रह्म सगुन भय जैसा। जो मछलियां अख्ता जल में ही वे सुखी है कि जैसे श्री हरि के शरण में चले जाने पर एक भी बाधा नहीं रहती। कमलों के फूलने से तालाब कैसे शोभा दे रहा है कि जैसे निर्गुण ब्रह्मा सगुण होने पर शोभित होता है। गुंजत मधुकर मुखर अनुपा, सुंदर खगबन रव नाना रूपा। चक्रपाक मन दुख निषिद्धे की, जीव दुर्जन पर संपत्ति देखी। भौरे अनुपम शब्द करते हुए गूंज रहे हैं कि तथा पक्षियों के नाना प्रकार के सुंदर शब्द हो रहे हैं कि रात्रि देखकर चकवे को भी मन में वैसा ही दुख हो रहा है कि जैसे दूसरे की संपत्ति देखकर दुष्टों का होता है। चातक रटत तसाति होई, जीव सुख लहीन शंकर द्रोही। सरदापा तप निशेष है, ससे अपराही। संत दरस जिम पात गट रही। पपिये रट लगाए है कि उसको बड़ी प्यास है। जैसे श्री शंकर जी का द्रोही सुख नहीं पाता, सुख के लिए झिकता रहता है। शरद ऋतु के ताप को रात के समय चंद्रमा हर लेता है, जैसे संतों के दर्शन से पाप दूर हो जाते हैं। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुतनारी। देख इंदु चकोर समुदायी, चित बहि जिम हरिजन हरि पाई। मसक दंस बीते हिम त्रासा, जिम दृह दोह किए कुलनासा। चकोरों के समुदाय चंद्रमा को देखकर इस प्रकार टटटी लगाए हैं कि जैसे
भक्त भगवान को पाकर उनके निर्निमेषित नेत्रों से दर्शन करते हैं कि मच्छर और डांस डांस जड़ के डर से इस प्रकार नष्ट हो गए, जैसे ब्राह्मण के साथ बैर करने से कुल का नाश हो जाता है। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी। भूमि जीव अंकुल रहे, गए शरद ऋतु पाई। सदगुरु मिले जाय जिम, संशय भ्रम समुदाय। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी। वर्षा ऋतु के कारण पृथ्वी पर जो जीव भर गए थे वे ऋतु शरद ऋतु पाकर वैसे ही नष्ट हो गए। जैसे सदगुरु के मिल जाने पर संदेह और भ्रम के श्रम नष्ट हो जाते हैं। वर्षा गत निर्मल ऋतु आई, सुधीरता सीता कह पाई। एक बार कैसे सुधि जानू, कालो जीती निम से मने आनू। वर्षा ऋतु बीत गए, निर्मल ऋतु आ गई है, परंतु हेताव सीता जी की कोई खबर नहीं मिली। एक बार कैसे भी पता पाऊं जो काल को भी जीत कर पल भर में जानी को ले आऊं। कता हो रहे हो जहू जी बते होई, तात जतन करी आनहु सोई। सुग्रीव सुति मोरी बिसारी, पाबा राज खोसपुर नारी। कहीं भी रहे नदी जीती, कहीं भी रहे यदि जीती होगी तो हेतात यंत्र करके उसे अवश्य लाऊंगा। राज खजाना नगर और स्त्री पा गया, इसीलिए सुग्रीव भी मेरी सुध भुला दी। जय सायक मारा मैं बाली, तय सरहत मूड़ कह काली। जासु कृपा छूटे मद मोहा, जा कहूँ उमा की सपनों को हम। जिस बाण से मैंने बाली को मारा था, उसी बाण से कल उस मूड़ को मारूं। शिवजी जी कहते कि हे उमा, शिवजी जी कहते कि हे उमा, जिनकी कृपा से मद और मोह छूट जाते हैं, उनको कहीं स्वप्न भी क्रोध हो सकता है, या तो लीला मात्र है। जानैया चरित मुनि ज्ञानी, जिन रघुवीर चरण रति मानी। लक्ष्मण क्रोध बंत प्रभु जाना, धनुष चढ़ाई गए कर बाना। ज्ञानी मुनि जिन्होंने श्री रघुनाथ जी के चरणों में प्रीत मान ली है, जोड़ ली है, वे ही इस चरित्र लीला रहस्य को जानते हैं। लक्ष्मण जी ने जब प्रभु को क्रोध युक्त जाना, तब उन्होंने धनुष चढ़ाकर बाण हाथ में ले लिया। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, वैसे भगत समेत सुत नारी। तब ही अनुजा समुझावा, रघुपति करुणा सीव। भय दिखाई लैया बहुतात सका सुग्रीव। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, वैसे भगत समेत सुत नारी। दीन दयाल कब दया करिहूं, इस भव सागर से प्रभु कब तरिहूं। हे दीन दयाल कब दया करिहूं, इस भव सागर से प्रभु कब तरिहूं। हे दीन दयाल कब दया करिहूं, इस भव सागर से प्रभु कब तरिहूं। तथा तब दया की सीमा श्री रघुनाथ जी ने छोटे भाई लक्ष्मण जी को समझाया कि हे तात, सखा सुग्रीव को केवल भय दिखलाकर ले आओ, उसे मारने की बात नहीं है। यहाँ पवन सुत हृदय बिचारा, राम काजु सुग्रीव बिसारा। निकट जाय चरण न सिरुनावा, चारों विदित ही कहीं समझावन। यहाँ किसकितना नंदी किसका किसकिंदा नंद नगरी में पवन कुमार श्री हनुमान जी विचार किया कि सुग्रीव ने श्री राम जी के कार्य को भुला दिया है। उन्होंने सुग्रीव के पास जाकर चरणों में सिर नवाया। साम दान दंड भेद चारों प्रकार की नीति कहकर उन्हें समझाया। सुनि सुग्रीव परम भय माना, विषय मोर हरि लीन ज्ञाना। अब माउ सुत दूत समूहा, पठ बहु जाता बानर जूहन। श्री हनुमान जी ने वचन सुनकर सुग्रीव ने बहुत ही भय माना और कहा कि विषयों ने मेरे ज्ञान को हर लिया। अब हे पवनसुत, जहाँ तहाँ बानरों को युद्ध रहते हैं, वहां दूतों के समूह भेजो। कहो पाख महु अब नहा जोई, मोरे कातर कर बद कोई। तब हनुमंत बोलाए दूता, सब कर कहे समन मान बहुतन। और कहा
और कहलाया दो कि एक पखवाड़े में 15 दिनों में जो ना आ जाएगा उसको मेरे हाथों में वध होगा। तब हनुमान जी ने दूतों को बुलाया और सबका बहुत सम्मान सम्मान करके प्रभु जी करके अभय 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 अरुप्रीत नीत्य दिखराई चले सकल चारण सिरनाई यही अवसर लक्ष्मण पुर आए क्रोध देख जन तपी धाय। सबको भय प्रीति और नीति दिखलाई सब बंदर चरणों में सिर नवाकर चले। इसी तरह समय लक्ष्मण जी नगर में आए, उनका क्रोध देखकर बंदर जहां तहां भागे। नाथ सकल संपदा तुम्हारी वै सेवक समेत सुत नारी धनुष चढ़ाई कहाँ तब ना जारी करो पुरछारे व्याकुल नगर देखी तब आयो बाल कुमार। नाथ सकल संपदा तुम्हारी मैं सेवक समेत सुत नारी। तदंतर लक्ष्मण जी ने धनुष चढ़ाकर कहा कि नगर को जलाकर अभी राख कर दूंगा। तब नगर भर को व्याकुल देखकर बाली पुत्र अंगद जी उनके पास आए। चरण आए सिर विनती कीनी लक्ष्मण अभय बाते ही दीनी। क्रोध बंत लक्ष्मण सुनी काना कहा कपि यति भय कुलानन। अंगद ने उनके चरणों में सिर नवाकर विनती की और क्षमा याचना की। तब लक्ष्मण जी ने उनको अभय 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 बहादी भुजा उठाकर कहा कि हे डरो मत। सुग्रीव ने अपने कानों से लक्ष्मण जी को क्रोध युक्त सुनकर भय से अत्यंत व्याकुल होकर कहा सुनु हनुमंत संग लय तारा करे विनती समुझाइयहु कुमारा। तारा सहित जाई हनुमाना चरण बंदी प्रभु सुजय शुभ खानम। हे हनुमान सुनो, तुम तारा को साथ ले जाकर विनती करके राजकुमार को समझा बुझाकर शांत करो। हनुमान जी ने तारा सहित जाकर लक्ष्मण जी के चरणों की वंदना की और प्रभु के सुंदर यश का बखान किया। कर विनती मंदिर लय आए चरण पखारे पलंग बैठाए। तब कपीस चरण न सिर नावा गए भुज लक्ष्मण कंठ लगावा। वे विनती करके उन्हें महल में ले आए तब तथा चरणों की धोकर उन्हें पलंग पर बैठाया। तब वानर राज सुग्रीव ने उनके चरणों में सिर नवाया और लक्ष्मण जी ने हाथ पकड़कर उनको गले से लगा लिया। नाथ विषय सम पद कछु नाही मुनि मन हो